अरे लडले, मैं तेरा 6 महीने पुराना सड़ा गला टूथब्रश हूँ, कोई जुंग का हथियार नहीं रे। अब तो मुझे बदल दे। अरे लडले, सुबह सुबह मुझे इतना घिसते हो रे, जैसे मैं टूथब्रश नहीं रोड रोलर हूँ। मैं तेरा डस्टबिन हूँ रे, मुझे खुला मत छोड़ा करो। मुझ में बहुत बैक्टीरिया होते हैं जो तुझे बीमार कर सकते हैं रे। और हाँ सुन रे, मेरे आसपास नहीं, मेरे अंदर कचरा फेंका कर था। नहीं तो तेरी। सुबह 6 बजे मैं गला फाड़ के चिल्लाता हूँ, ट्रिन ट्रिन, और तू क्या करता है रे? स्नूज, फिर स्नूज। अरे मैं अलार्म क्लॉक हूँ लडले, या तेरा डेली टॉर्चर मशीन रे।